السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوست بزرگو, اللہ جل جلالہ عم نوالہ کا فیصلہ جو ہوتا ہے وہ اس کے علم کے مطابق ہوتا ہے. انسانوں کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ انسان کے تجربے کے مطابق ہوتا ہے. انسان کا تجربہ ہوتا ہے, ہوائی جہاز والوں کا ہوائی جہاز کا تجربہ ہے, بزنس والوں کا بزنس کا تجربہ ہے, لیکن اللہ کا فیصلہ اس کے علم کے مطابق ہوتا ہے اور اس کا علم لامحدود ہے. اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دیندار کو اللہ کامیاب کرتے ہیں اور بے دین ہمیشہ ناکام رہے گا. یہ دو باتیں طے ہیں کہ دیندار کہ یہ کامیاب اور بے دین کہ یہ ناکام. یہ اصولی چیزیں ہیں. آسمانوں سے دو ہی چیزیں اتری ہیں, ایک خالق کی اطاعت کرو عبادت کرو اور دوسرا مخلوق کی خدمت کرو. خیر الناس انفعہم للناس, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ خیر الناس انفعہم للناس. اس لیے اپنی دینی ہماری سوچیں دینی ہونی چاہیے. ہم جو سوچتے ہیں وہ بھی وہاں پر ریکارڈ ہو رہا ہے, ہمارے دل کے خیالات بھی ریکارڈ ہو رہے ہیں. اتنا پاورفل نظام ہے اللہ کا. سوچا ایک وہ بھی ریکارڈ ہو گیا وہاں پر, کس نے کیا سوچا. اگر جو اس پر پکڑ ہے کہ نہیں وہ مفتی حضرات جانے, لیکن وہاں ریکارڈ ہو گیا کہ تم نے کیوں سوچا ایسا. پھر اسے سوچ کے اعتبار سے آدمی اپنا قدم اٹھاتا ہے. اس لیے اللہ کی قدرت کو بولنا, اللہ کی قدرت کو سمجھنا, اور اس کے اور دوسری اہم بات یہ کہ آج ہمارے پاس شریعت کا علم تو ہے. خوب مفتی ساری دنیا میں بھرے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, کتابیں بھی ہیں, فتوے بھی دیتے ہیں. شریعت کا علم ابڑ ابڑ کر جا رہا ہے, لیکن تربیت کا علم نہیں ہے. تربیت کا علم نہیں ہے, زیرو ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت کی تھی امت کی وہ نہیں ہے. اس لیے شریعت کے علم کے ساتھ تربیت کا علم کا ہونا بھی ضروری ہے, ورنہ آدمی منزل پر نہیں پہنچے گا. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنا ہوگا, 97 میں ان کا انتقال ہو گیا. اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے. جو بوڑھے لوگ ہیں انہوں نے دیکھا بھی ہوگا, جو کچھ ایسے ہیں کہ جو مرکز میں اس وقت آتے تھے یا جماعتوں میں اجتماعات میں کہیں نہ کہیں جاتے تھے تو انہوں نے بیانات بھی سنے ہوں گے. تو ابا یہی کہتے تھے کہ بیٹا شریعت کا علم تو بہت ہے لیکن تربیت کا علم نہیں ہے, اور یہ امت کے اندر جب تک تربیت کا علم نہیں آئے گا یہ امت چمکے گی نہیں. سوچیں خراب ہو گئیں. قلب سلیم قلب سقیم,
दो किस्म के दिल हैं, उलमा ने लिखा है। हर आदमी का दिल दो किस्म का होता है, या तो कल्ब सलीम होगा या कल्ब सकीम होगा। कल्ब सलीम किसे कहते हैं? बेदाग दिल। मैंने मेरा कुरान का जो तर्जुमा है रियाजुल कुरान, उसमें लिखा है बेदाग दिल, किसी के बारे में कोई बदगुमानी नहीं, कोई हसद नहीं, कोई कीना नहीं, कोई कपट नहीं, उसको कहते हैं कल्ब सलीम। तो कल्ब सलीम की हर इबादत अल्लाह कबूल करता है, दुआ भी कबूल करता है। इसीलिए कुरान में कहा गया इल्ला मनतल्लाह बिकल्ब सलीम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा इरजा रब्बहू बिकल्ब सलीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगते थे अल्लाहुम्मा इन्नी असलुका कल्बन सलीमा। आप फरमाते थे मेरे सामने किसी की शिकायत न लाओ ताकि मेरा दिल साफ सुथरा रहे। तो कल्ब सलीम आदमी मेहनत करने से कल्ब सलीम आता है, वैसे नहीं आता। और कल्ब सकीम किसे कहते हैं? बीमार दिल, डॉक्टरों वाला दिल नहीं, डॉक्टर कहेंगे दिल खराब है ना। कल्ब सकीम हमारी शरीयत में उस दिल को कहते हैं जिस दिल में रज़ाइल भरे हुए हों, हसद भरा हुआ है, कीना भरा हुआ है, कपड़ भरा हुआ है, बदगुमानी भरी हुई है। तो सारे उलमा का इत्तेफाक है कि कल्ब सलीम की, कल्ब सकीम की कोई इबादत कबूल नहीं होती। और दलील में क्या कहते हैं? इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन। तो तकवे वाले की चीज कबूल करते हैं भाई, नेकी मिल जाएगी। हम जुमा की नमाज पढ़ रहे हैं और कल्ब सकीम में अल्लाह हिफाजत फरमाए, दिल के अंदर भरा हुआ है सब कुछ, कभी बीवी के बारे में, कभी शोहर के बारे में, कभी जो है पार्टनर के बारे में, कभी साथी के बारे में, ये होता है ना। तो जुमा की नमाज कबूल अल्लाह नहीं करेगा, फरिश्ता क्या लिखेगा कि इसने जुमा की नमाज पढ़ ली, नेकी मिल जाएगी। हमारी शरीयत में नेकी का हासिल करना ये सबसे आसान काम है और नेकी को कबूल कराना ये सबसे मुश्किल काम है। इब्न तीमिया ने लिखा है और हजरत थानवी ने भी लिखा है, जिस दिल के अंदर हसद होगा, कीना होगा, उसकी कोई इबादत कबूल नहीं होगी। नेकियां मिलेगी, नेकियां तो बहुत आसान है, माँ बाप की तरफ मोहब्बत की निगाह से देखो, मकबूल हज का सवाब मिलेगा आपको। बीवी के मुंह में लुकमा दे दो, सबके का सवाब मिलेगा। मियाँ बीवी एक दूसरे की तरफ देखकर फिर वो मुस्कुराए मोहब्बत से तो अल्लाह भी हंसते हैं। घर जाकर अमल कर लेना, लेकिन मोहब्बत से एमली क्या हसूस हुआ पर तारी मारी लड़ाई तो छेद जे चाहिए, ये नहीं। अल्लाह कब हंसेंगे कि जब आप दिल कल्ब सलीम के साथ उससे बात करो आप, अल्लाह भी मुस्कुराते हैं। तबरानी की हदीस है, मियाँ बीवी एक दूसरे से मुसाफा करें, 10 उंगलियाँ इसकी, 10 उंगलियाँ इसकी, तो जब मुसाफा करते हैं तो यानी दोनों के उंगलियों से गुना ऐसे झड़ते हैं जैसे पानी का नल आप जब खोलो तो पानी कैसे धड़ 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 नीचे गिरता है, ऐसे गुना झड़ते हैं। ये फजीलत है बयान की। तो नेकियां हासिल करना और गुनाहों का माफ़ कराना ये तो हमारे शरीयत ने बहुत आसान किया है, कबूल कराना ये मुश्किल है। बगैर तकवे के अल्लाह कबूल नहीं करता, बगैर कल्ब सलीम के अल्लाह कबूल नहीं करता। सब कई अंबिया हैं लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम को टॉप पे रखा, हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम भी हैं सब, और ऐसा टॉप पे रखा कि उन्हीं के हिसाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आ गए, उन्हीं के हिसाब में हरे मक्की भी आ गया, उन्हीं के हिसाब में बैतुल मुकद्दस भी आ गया, उन्हीं के हिसाब में इस्माइल भी आ गए, बनी इसराइल के सारे अंबिया आ गए। क्यों? इरजा रब्बहू बिकल्बिन सलीम। ये वइन्न मिन शियातिही लइब्राहीम इरजा रब्बहू बिकल्बिन सलीम। हमारे पास कल्ब सलीम लेकर आया, हालांकि हर नबी कल्ब सलीम वाला होता है,
बगैर कल्ब सलीम के वो आदमी वो नबी हो ही नहीं सकता, लेकिन इसको टॉप पे रखा कि किसी के बारे में कोई बदगुमानी नहीं। साद इब्ने अबी वक्कास हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, ये बहुत गहरी बातें हैं लेकिन बहुत फ़ायदा देगी आपको। हुज़ूर बैठे हुए थे और हुज़ूर ने फरमाया कि देखो भाई एक आदमी आएगा वो जन्नती है, ये दरवाजे से आएगा, वो मिन अहलिल जन्ना, वो जन्नती है। साहबा देखते रहे कौन आता है कौन आता है, तो साद इब्ने अबी वक्कास आए। फिर दूसरे दिन मजलिस लगी हुई थी, आपने फरमाया एक आदमी आएगा वो जन्नती है यहीं से, सहाबा देखते रहे। दूसरे दिन भी साद इब्ने अबी वक्कास आए, तीसरे दिन भी आपने फरमाया एक आदमी आएगा जन्नती है, फिर कौन आएगा? तीसरे दिन भी साद इब्ने अबी वक्कास आए। तो अब्दुल्ला इब्न आमिर इब्न आस ये नौजवान सहाबा में थे, ये गए इनके घर पर। तो क्या नेकी है इसकी, एक पॉइंट जहन में रखना, सहाबा को जो सहाबा बनाया है ज्यादा नमाजें पढ़ने की वजह से नहीं, बहुत ज्यादा सलातुल तस्बीह पढ़ते थे, बहुत ज्यादा कुरान पढ़ते थे नहीं, ये धोखे मत रहना, बहुत ज्यादा तहज्जुद की नफलें पढ़ते थे नहीं, बहुत ज़्यादा खैर खैरत करते थे नहीं। ये रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खिताब जो मिला, क्यों मिला इनको इतना ऊंचा खिताब? लसलामत सुदूरहिम रहमा बैनहुम, ये कुरान ने कहा, रहमान क्या लिखा, लसलामत सुदूरहिम, उनके दिल साफ थे। आज हमारे दिल में क्वांटिटी में कचरा भरा हुआ है, क्वांटिटी में भी और क्वालिटी भी है, एक से इसलिए दुआएं कबूल नहीं होती, इसलिए हमारे हालात नहीं बदलते। ये मजमून कोई बयान करेगा नहीं आपको, लेकिन ये बात बहुत अहम है जो मैं कह रहा हूँ। अल्लाह के सामने अगर अपनी चीज़ें कबूल करानी है तो सबसे पहले कल्ब सलीम की ज़रूरत है। और कल्ब सलीम क्या, अगला किस्सा सुनो। अब्दुल्लाह इब्न आमिर इब्न आस वहाँ गए, साद इब्न अबी वक्कास के यहाँ, भी क्यों आए हो? अरे मेहमान बनने आया हूँ। अच्छा ठीक है, मेहमान तो 3 दिन का होता है। वो देखते रहे कि तहज्जुद में कब उठते हैं, कितना पारा पड़ते हैं, ये कितने रोजे रखते हैं, कुछ नहीं। सुबह शादी से आधा घंटा पहले उठ जाते थे, 2 रकात नफले पढ़ लेते थे, 4 रकात नफले पढ़ लेते थे, शादी इब्ने अबी वक्कास बाद में मस्जिद में आ जाते थे, रोजा भी नहीं रखा उन्होंने, कोई खास चीज देखी नहीं। तो अब्दुल्लाह इब्न अबी इब्न आस ने कहा कि देखिए चचा, 3 दिन से हुजूर फरमा रहे थे कि तुम जन्नती हो जन्नती हो जन्नती हो, मैं सोचा कि पता नहीं कितना अमल करते होंगे, कितने वजीफे करते होंगे, इसलिए मैं आया देखने के लिए। तो क्या राज है, क्या अल्लाह का नबी 3 मरतबा कह रहा है ये जन्नती है जन्नती है जन्नती है? साद इब्न अबी वक्कास ने कहा, हादा सितर बैनी व बैन सत्तार, तो मेरे और मेरे अल्लाह के दरमियान राज है, मैं नहीं बताऊंगा। अब्दुल्लाह इब्न अबी इब्न आस जो थे वो जरा खटपटिए सहाबी थे, सहाबा की किस्में होती है ना खटपटिए, समझे, खटपट करके, जैसे वेंडा वालों ने खटपट करके ये फोन गया प्रोग्राम बना लिया, खटपटी होते हैं बात। उन्होंने कहा नहीं मैं छोड़ूंगा नहीं हजरत, आप मुझे बताइए 3 दिन से हुजूर कह रहे हैं, बहुत बड़ी चीज है 3 दिन से, और भरे मजमे में कह रहे हैं। तो साद इब्न अबी वक्कास ने कहा कि चलो ये राज था लेकिन बता देता हूँ, और वो ये है कि रात को जब मैं सोता हूँ तो सबको माफ करके सोता हूँ, मेरे दिल में किसी के बारे में कोई मेल नहीं होता। आज तो बीवी सोई है उसका मेल शोहर लेके सोता है, और शोहर सोया है बीवी का मेल लेके सोता है, इसलिए दिलों की सफाई ये बहुत ज़रूरी है। कल्बे सलीम अल्लाह से मांगो, अल्लाह से कहो चुपके चुपके, अल्लाह
تو مجھے قلب سلیم دے, تو مجھے قلب سلیم دے. میرے ابا فرماتے تھے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, بیٹا قلب سلیم اتنا آسانی سے نہیں آتا, بہت گھسنا پڑتا ہے بہت. آج تو مشورے میں بیٹھیں گے تو ساتھیوں کا جو ہے کچھ نہ کچھ دل میں لے کے بیٹھیں گے کہ آ برابر نہیں, آ برابر نہیں. ارے بھائی اگر کوئی یہ سمجھے کہ مجھے ایسا ساتھی ملے کہ اس میں کوئی عیب نہ ہو, وہ بغیر ساتھی کے رہے گا. اور کوئی یہ سمجھے کہ مجھے ایسی بیوی ملے گا اس میں کوئی عیب نہ ہو, تو بغیر بیوی کے رہے گا وہ. اور کوئی اور یہ سمجھے کہ مجھے ایسا شوہر ملے کہ اس میں کوئی عیب نہ ہو, تو وہ بغیر شوہر کے رہے گی. یہ ذہن میں رکھنا. اس لیے قلب سلیم پیدا کرو. اور ایک اہم بات کہ جہنم میں سب سے پہلے مشرکین نہیں جائیں گے, جہنم میں سب سے پہلے یہود نصارہ نہیں جائیں گے, جہنم میں سب سے پہلے مجوسی نہیں جائیں گے. تو جہنم میں کون جائے گا سب سے پہلے, سوال پیدا ہوتا ہے. جہنم میں سب سے پہلے وہ دین کے کام کرنے والے جائیں گے جن کی نیتوں میں کھوٹ تھا, انہیں کے ذریعے سے اللہ جہنم کو بھڑکائے گا. جہنم جو بھڑکے گی, یہ سار کا جملہ آتا ہے بخاری شریف کی روایت ہے, پیٹرول ایندھن بنائے گا اللہ. تم نے میرے دین کا کام کیا اور نیتوں میں کھوٹ, چلا بھی لگایا اور نیت میں کھوٹ, چار مہینے بھی لگائے نیت میں کھوٹ, مدرسہ بھی بنایا نیت میں کھوٹ. اس لیے اپنے دلوں کی دنیا کو آباد کریں. اس وقت اللہ دنیا کی تقدیر بدل رہا ہے, حالات آپ سن رہے ہوں گے ساری دنیا میں حالات, کاروباری حالات, یہ حالات, کبھی بیماریاں, یہ سب. اس کا علاج ایک ہی ہے, وہ یہ کہ آدمی اللہ کی طرف رجوع کرے اور قلب سلیم پیدا کرنے کی کوشش کرے. ایک دن میں پیدا نہیں ہو گئے, اس کے لیے خوب دعائیں مانگنی پڑے گی. کوئی اگر کوئی چیز دل میں آئے تو اسے جھٹک دو. میں نے کہا نا سوچے بھی وہاں ریکارڈ ہوتی ہے, سوچ دماغ کیا سوچ رہا ہے. آدمی اپنی بیوی سے صحبت کرتا ہے اور سوچ میں کوئی اور عورت ہے, تو ظاہر میں تو بیوی سے صحبت کر رہا ہے لیکن اللہ کے یہاں یہ زانی ہے. سوچ تو وہاں پر دیکھی جاتی ہے, ہمارے یہاں یہ زانی ہے. کیوں کہ اس کی نیت یہ ہے, اس کی سوچ یہ ہے. اس لیے میرے والد کہتے تھے سوچ بیٹا اونچی رکھو. اور میں ایک بات کہتا ہوں, یہ جی بی ہوتی ہے نا جی بی, ارے 5 GB 6 GB 10 GB پتہ نہیں آپ کے یہاں یہ جی بی چلتی ہے نہیں چلتی. ہمارے ہندوستان میں تو وہ جب نیٹ وغیرہ لیتے تھے کہتے 5 GB 4 GB 5 GB 19 GB. تو اپنے دماغ میں ایسی سم رکھو جو کروڑوں جی بی ہو, اور دین کو میں کیسے پانی پہنچاؤں, کیسے دین کا کام کروں, یہ سوچو. اس سوچ پر بھی اللہ دے گا. گھر سے نکلو تو یہ نیت کر کے نکلو کہ میں پورے عالم میں دین پھیلانے کے لیے جا رہا ہوں. بس یہ نیت کرو. بات اپنا کاروبار کرو, کون کاروبار کرنے سے منع کرتا ہے؟ آدمی کاروبار کرے, کوئی بات نہیں. ابا فرماتے تھے کہ گھر سے نکلو تو دین کی نیت سے نکلو, تو جب تک گھر کے باہر رہو گے اللہ کے راستے میں شمار رہو گے. نیت میں اجر بھی ہے, نیت میں اثر بھی ہے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ نیت میں اجر بھی ہے, نیت میں اثر بھی ہے, اللہ نے رکھا ہے. آپ کی بیگمیں جائیں فرشی ہو رہے ہیں آپ کی, یہ کھانا پکانے, تو ان کو کون مہمان کی نیت سے پکاؤں؟ مہمان آئے گا تو مہمان کھا لے گا, مہمان نہیں آئے گا تو ہم کھا لیں گے. جو کھانا مہمان کی نیت سے پکایا جاتا ہے اس کھانے کا حساب کتاب نہیں ہوتا, اللہ دیتا ہے. نیت دین کے لیے آدمی نیت بڑی سے بڑی رکھے. یہ ہمارا واٹس ایپ کا سبق ہے. میں سوچتا رہتا تھا مدینہ منورہ میں, ایک سوچ تھی میری صرف. میں نے کہا یار اتنا بڑا مجمع, میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بولے کہ میں حرم میں, ان کا آخری حج تھا, میں حرم میں ظہر کے وقت میں داخل ہو رہا تھا اور حرم کھچا کچ بھرا ہوا, حج کا مہینہ,
करीब, और हरम मदीना मुनव्वरा का खचा खच भरा हुआ। मैंने अब्बा से कहा कि अब्बा माशाल्लाह ये हरम भरा हुआ है बहुत। तो अब्बा ने मुझे क्या कहा, ये दावत और तबलीग के काम की बरकत है, ये जुमला कहा मुझे। तो मैंने चलते चलते कहा कि अब्बा दावत और तबलीग के काम की बरकत है, ये तो सही है, लेकिन इतना बड़ा मजमा है इसमें 1% भी जमात में जाने वाले नहीं होंगे, जमात में जाने वाले तो कम होते हैं ना, 1% आधा परसेंट भी नहीं होंगे जो जमात में जाते हों। हाँ, जमात का नाम सुना होगा उन्होंने, जमात से मोहब्बत करते होंगे, इज्तिमात में आते होंगे। तो अब्बा ने कहा नहीं बेटा ये बात नहीं है, जब इखलास के साथ दावत का काम चलता है तो अल्लाह ताला लोगों के दिलों में ईमान की मोहब्बत पैदा करता है बिल वास्ता या बिला वास्ता, कोई जाएगा नहीं लेकिन अल्लाह उनको दिन की तरफ बुलाएगा, उसको कि निकला नहीं है वो, लेकिन इखलास के साथ हमारे साथी काम करेंगे ना, गश करेंगे इखलास के साथ, हमारे साथी बैठेंगे तालीम में इखलास के साथ, कल्बे सलीम के साथ, हमारे साथी मशवरा करेंगे कल्बे सलीम के साथ, तो उसका असर दूर दूर तक पहुंचता है, चाहे वो जब किसी के पास जावे ना जावे। तो मैं ये सोच रहा था, मैंने कहा भाई इतना बड़ा मजमा मुसलमानों का, मर्दों का, औरतों का, इन तक दिन के बाद कैसे पहुंचे, हर मुसलमान तो जमात में जाता नहीं है, जाता है तो चिल्ले में वापस आ जाता है, चिल्ले में एक माहौल मिलता है, फिर घर आकर दूसरा माहौल मिलता है, फितरी चीज़ है, 4 महीना लगाए बेचारे ने, फिर घर आकर दूसरा माहौल मिल गया, ये रंग के अंदर आ गया, इनका क्या, हवाई जहाज में काम करने वाली लड़कियां हैं, डॉक्टरनियाँ हैं, बहुत बड़ा तबका है मुसलमानों का। मदीना मुनव्वरा में सोच रहा था मैं, अल्लाह ताला ने मुझे जो है व्हाट्सएप का सबक दे दिया, थोड़ा थोड़ा व्हाट्सएप का सबक करना शुरू किया। आज 18 करोड़ हैं हमारे शागिर्द अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया में, आपके वेंडर में पहुँचता होगा। तो ये अल्लाह का निज़ाम है, ये हमारा कमाल नहीं है, इसलिए इस बात का खास ख्याल रखना, करने वाले अल्लाह हैं, इसको खूब बोलो, और अल्लाह ताला से छुपके छुपके मांगो कि अल्लाह कल्बे सलीम दे, कल्बे सलीम दे, कहीं ऐसा न हो बदा लहुम मिन अल्लाह मा लम यकूनू यहतसिबून। हशर के मैदान में खड़ा हुआ, अल्लाह कहेंगे क्या लाया, अल्लाह पाक ये लाए लाए, नहीं भी तुमने हमारे लिए तो नहीं किया था, तुमने दूसरों के लिए किया था। इसको कहते हैं वह बदा लहुम मिन अल्लाह मा लम यकूनू यहतसिबून। मैं और मौलाना इब्राहिम साहब कनाडा के टोरंटो के इज्तिमा में थे, किसी सफ़र में साथी थे, तो मौलाना बयान के लिए जा रहे थे, मैं भी साथ साथ जा रहा था, तो वहाँ इब्राहिम साहब ने मुझे कंधे पर मारा और कहा मौलाना वो भी लागे छे यार, मैंने इब्राहिम साहब ने मुझे कहा मौलाना वो भी लागे छे, मैंने कहा क्या डर लगता है, उन्होंने ये आयत पढ़ी वबदा लहुम मिन अल्लाह मा लम यकूनू यहतसिबून, कि उस वक्त में तब से जो है ये आयत, हमने तर्जुमा तो बाद में किया, बाद में हमने तर्जुमा और तफसीर के काम शुरू किए, लेकिन ये जुमला जो है मुझे याद रह गया वबदा लहुम मिन अल्लाह मा लम यकूनू यहतसिबून। कि हशर के मैदान में आदमी आएगा आंखों में आंखें डालकर अल्लाह पूछेगा बताओ क्या कर गया है, हम कहेंगे अल्लाह पाक थोड़ा उभारो ने जरा इमाम साहब ने बोला बुलाऊं, ना बुलाओ ले लो हमारा बाड़ी ने बोला हूँ, हमारा जो पीर साहब ने बोला हूँ, अल्लाह कहेंगे नहीं भाई आप बताओ आपने क्या किया, तुम्हारे पीर को मैं पूछ लूँगा। इसलिए अपनी आखिरत की फिक्र करो, खुलासा कलाम ये आखिरत की फिक्र करो। और आज आपको मैं एक हदिया देता हूँ, आज जुमा का दिन है ना, तो जुमा के दिन के एतबार से हदिया देता हूँ, और वो ये हदिया दे रहा हूँ, 1:01 ख़त्म करना है ना, 1:20 पर ख़त्म करना है, ये घड़ी आ गई कुछ 3 मिनट है कि नहीं है, 3 मिनट नहीं है, नहीं है, ठीक है चलो, ये रात को फिर हदिया दे देंगे आपको इंशाल्लाह, हैं 10 मिनट हैं, हाँ तो अच्छा है, अभी देखो मुझे अब मेरी तबीयत भी ऐसी है, चक्कर भी आते हैं, बुढ़ापे ने डेरा डाल दिया, इसलिए मुझे समझ में नहीं आता। एक हदिया देता हूँ जुमा के एतबार से, आज जुमा का दिन है ना, 1977 में मैं हरम शरीफ में बैठा हुआ था, जुमा का दिन था, 1977 का एक किस्सा है, सर्दी का ज़माना था और हतीम के सामने बैठा हुआ था
जुमा की नमाज पढ़ी। एक बड़े मियाँ मेरे करीब बैठे थे, अच्छे लहीम शहीम खूबसूरत, हमारे वाले साहब और हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह पीछे बैठे थे, मैं आगे बैठा था। तो बड़े मियाँ ने कहा, मुन्ने कहाँ के हो, कहाँ के हो? मैंने कहा हिंदुस्तान का। उनका कहा चलो एक हदिया दूँ तुमको। मैंने कहा दो भाई, मैं समझा रियल हदिया देंगे। आजकल हदिया का नाम होते लिफाफा जहन में आता है ना आदमी के, शायद रियल देंगे ये देंगे। मैंने कहा दो। बोले देखो आज जुमा का दिन है, जुमा की नमाज के बाद 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह फलक पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह नास पढ़ लो, तो अगले जुमा तक अल्लाह ताला आपकी हर शर से हिफाजत करेगा। ये बड़े मियाँ ने मुझे कहा। और बेटा छोड़ना मत। अब वो जिन्नात था, कौन था आदमी, बस उसने इतना मुझे कहा। क्योंकि हमारा उस वक्त सफ़र होने वाला था 1.5 साल का, वहाँ से वो हज से हम जा रहे थे 1.5 साल सफ़र में। ये बड़े मियाँ ने इतना मुझे कहा। पीछे हजरत जी बैठे हुए थे, हमारे वाले साहब बैठे हुए थे। फरमाया अरे वो मौलवी यूनुस क्या कह रहे थे बड़े मियाँ? मैंने कहा हजरत, उन्होंने ये कहा कि 7 मरतबा जुमा की नमाज के बाद 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह फलक पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह नास पढ़ लो, तो जो है अगले जुमा तक अल्लाह हर बुराई से, एक्सीडेंट से, बुरी बीमारी से, बुरी खबर से अल्लाह हिफाजत करेगा। अदन फरमाया पढ़ते रहो, बात ख़त्म हो गई। मैंने पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन मजमे में अगर कोई बात मैं फैलाता हूँ तो जब तक मुझे उस हदीस का हवाला नहीं मिलता अपने लिए, या कोई मुकम्मल एतमाद नहीं होता, तब तक मैं व्हाट्सएप पर उसे वायरल नहीं करता। ये तो एक आदमी ने कही बात, ठीक है, 7 मरतबा सूरह इखलास, 7 मरतबा सूरह फलक, 7 मरतबा सूरह नास पढ़ने में कोई मसला नहीं है। लेकिन बाद में जब किताबें लिखनी मैंने शुरू की, बिखरे मोती, मोमिन का हथियार वगैरह सारी किताबें आने लगी, कुरान के तर्जुमे आने लगे, तो मुझे ये हदीस मिली, इब्न सुन्नी ने लिखी है हदीस। तो ये आपको हदिया दे रहा हूँ, जुमा की नमाज के बाद, सुन्नतों के बाद, नफलों के बाद, सुन्नतें और नफले मुकद्दमे, उसके बाद 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह फलक पढ़ लो, 7 मरतबा सूरह नास पढ़ लो, तो इंशाअल्लाह अगले जुमा तक हर किस्म की बुराई से हिफाजत होगी इंशाअल्लाह। माएँ बहनें हमारी जो जुमा की नमाज में नहीं आती हैं, तो जुमा के दिन जोहर की नमाज के बाद पढ़ लें। बाद लोग मुसाफिर होते हैं जो जुमा की नमाज नहीं पढ़ते हैं, जोहर की नमाज पढ़ते हैं, बस जुमा का दिन का होना शर्त है, बस जुमा का दिन। अच्छा वक्त जो है, अगर जुमा की नमाज के बाद मशगूल हैं, कहीं जाना है, मीटिंग है, पढ़ नहीं सके, कोई हरज नहीं, असर तक पूरा कर लो, इसकी भी गुंजाइश है। फिर असर तक भी नहीं पढ़ सका, बिजी था, सूरज गुरूब होने तक पढ़ लो, बस सूरज गुरूब होने तक का टाइम है इसका, जहाँ सूरज गुरूब हुआ वो टाइम ख़त्म, पढ़ोगे इंशाल्लाह भाई। हर मरतबा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ो तो अच्छा है, न पढ़ो तो अच्छा है, कोई मसला नहीं है। खाना जब शुरू करते हैं तो एक मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, हर लुक्मे पर नहीं पढ़ते। हर लुक्मे पर अगर बिस्मिल्लाह पढ़ेगा तो खाएगा क्या, आप समझे कि नहीं? क्योंकि हमारे माहौल में जहालत ज़्यादा है ना, वो लोग समझते नहीं है, इसलिए उस आप पढ़ो, सूरह इखलास पढ़ो, सूरह फलक पढ़ो, सूरह नास पढ़ो जुमा की नमाज के बाद, तो अल्लाह ताला अगले जुमा तक हर किस्म की बीमारी से, बुराई से, शर से अल्लाह ताला पूरी पूरी हिफाजत करेगा। ये रिवायतों में है, और ये रिवायतें सारी मैंने मेरी किताबों के अंदर जमा कर दी हैं, लिख दी है, उसके हवाले भी डाल दिए हैं, सब कुछ वहाँ मुझे हवाले अब याद ज़्यादा रहे नहीं, लेकिन लिख दिए हैं मैंने। मौलाना मुफ्ती सैयद साहब रहमतुल्लाह अलैह मुझे कहते थे पालमपुरी कि आप जो बातें करते हो बिल्कुल जो है यानी मजबूत होती हैं, मुझे भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मैं खाली देखता हूँ, पता चलता है फला किताब से लिया, तो वो तो बड़े आलिम थे, फला किताब से लिया है, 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 मुफ्ती सैयद साहब मुझे कहते थे। लेकिन मेरी आदत है कि अपनी किताबों में कोई भी चीज़ लाता हूँ या व्हाट्सएप के सबक में कोई चीज़ लाता हूँ तो हदीस का हवाला दे देता हूँ, आदमी वहाँ जाके देख ले, तो आप पढ़ोगे इंशाल्लाह भाई, पढ़ोगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमेशा मैं दुआ करता हूँ उस आदमी के लिए जो मुझे अपनी दुआओं में याद रखे।
अगर मेरे लिए दुआ करोगे तो मेरे दुआ में पार्टनर रहोगे, मेरे काम में पार्टनर रहोगे, मेरे सबक में पार्टनर, मेरे कुरान के तर्जुमे में पार्टनर, बताओ इतनी अच्छी पार्टनरशिप कहाँ मिलेगी। सिर्फ अपनी दोस्ती दुआ की हद तक की है, किसी को हम व्हाट्सएप जब किसी को जवाब नहीं दे सकते, जो कुछ सुनना है सब यूट्यूब पर मौजूद है, सब हमने डाल दिया है, किताबें हमने लिख दी हैं, और अल्लाह अगर तौफीक दे उर्दू समझते हो तो हमारा कुरान का तर्जुमा ज़रूर पढ़ो, कुरान का तर्जुमा ज़रूर पढ़ो। मैंने मुकदमे में लिखा है, इतना आसान किया है मैंने कुरान का तर्जुमा, अब भी अगर नहीं पढ़ोगे तो हशर के मैदान में ये मत कहना कि किसी ने हमको इतना आसान करके नहीं दिया था, इतना आसान कर दिया है। पढ़ोगे इंशाल्लाह भाई, अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बकिया इंशाल्लाह मगरिब की नमाज के बाद अल्लाह ताला जो कहलवाएगा वो कह देंगे इंशाल्लाह, लेकिन कल्बे सलीम, कल्बे सलीम, कल्बे सलीम ये याद रखना। अल्लाह से मांगो, ए अल्लाह मेरा दिल साफ कर, ताहिर कुलूबना मिनन निफाक। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगते थे, मेरे दिल को तो निफाक से पाक कर दे, हालांकि नबी का दिल में निफाक नहीं होता, लेकिन दुआ मांगते थे कि अल्लाह मेरे दिल को तो निफाक से पाक कर। हाँ, इसलिए कल्बे सलीम अल्लाह से मांगो, अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए।